Let's study about abnormal respiratory sounds. Let's get into it. अगर हम सबसे पहले देखें तो हम पढ़ेंगे स्ट्राइडर के बारे में। स्ट्राइडर कैसी होती है? एक हाई पिच्ड साउंड होती है जो मैक्सिमम या प्राइमरीली हमें इंस्पिरेशन के टाइम पे सुनाई देती है। और ये किस वजह से होती है? जो अपर एयरवे ब्लॉकेज है या ऑब्स्ट्रक्शन है उस वजह से होती है। ये कैसी होगी? हाई पिच्ड प्राइमरीली ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। और ये किस वजह से होती है? ड्यू टू अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन। अगर हम देखें कि इसमें कौन कौन सी डिजीज कंडीशंस आती हैं तो हम सबसे पहले देखते हैं क्रूप। क्रूप जो होता है ये मोस्ट कॉमनली चिल्ड्रन में होता है और इसमें हमें क्या देखने को मिलता है? बार्किंग कफ और हमें इडीमा या फिर स्वेलिंग किसमें? विंड पाइप यानी ट्रेकिया या फिर जो हमारा वॉइस बॉक्स है, लैरिंग्स है, उसमें हमें स्वेलिंग देखने को मिलती है। अगर हम और कंडीशंस की बात करें तो अगर कोई फॉरेन बॉडी ऑब्स्ट्रक्शन है, अगर कोई फॉरेन बॉडी अपर एयरवे को ऑब्स्ट्रक्ट करती है तो उसमें भी हमें स्ट्राइडर देखने को मिलता है। अगर हम बात करें लेरिंगोमलेशिया, लेरिंगोमलेशिया क्या है? ये एक कंजेनाइटल डिजीज कंडीशन है जिसमें क्या होता है? जो लेरिंजियल टिश्यू हैं उनका सॉफ्टनिंग हो जाता है, सॉफ्टनिंग ऑफ लेरिंजियल टिश्यूज। और ये ज़्यादातर इन्फेंट्स में हमें सुनाई देती है। ठीक है। और अगर हम बात करते हैं तो जैसे हमने स्ट्राइडर में देखा, क्रूप मेन है, लेरिंगोमलेशिया मेन है, फॉरेन बॉडी ऑब्स्ट्रक्शन इसमें मेन है। ठीक है। और ये कैसी है? हाई पिच्ड प्राइमरीली इंस्पिरेशन के टाइम पे सुनाई देती है, अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन होता है उस वजह से ये सुनाई देती है। अब और भी कोई कंडीशन जैसे कि ट्यूमर हो गया या सिस्ट हो गया जो हमारे अपर एयरवे को ब्लॉक करती है उस वजह से भी स्ट्राइडर देखने को मिलता है। सो ट्यूमर और एनी cyst in the upper airway that causes its obstruction, वो भी क्या है? हमें स्ट्राइडर सुनने को मिल सकता है। अगर हम नेक्स्ट बात करें नंबर 2, व्हीज। व्हीज कैसी होती है? ये एक म्यूजिकल साउंड है, विसलिंग की तरह आवाज आती है हमें और ये मोस्टली एक्सपिरेशन के टाइम हमें सुनाई देती है। और ये किस वजह से होती है? जब लोअर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन या नैरोइंग होती है उस वजह से हमें व्हीज सुनाई देती है। ठीक है। ये कैसी है? ये म्यूजिकल साउंड है, म्यूजिकल होती है, जैसे विसलिंग की तरह सुनाई देती है और ये होती है ड्यू टू नैरोइंग ऑफ लोअर एयरवेज, लोअर एयरवेज। अगर हम देखते हैं ये किन किन कंडीशंस में देखने को मिलता है, जैसे अस्थमा। अगर यंग लोग हैं ओवर 50 इयर्स, मोस्ट कॉमन कॉज है इसमें, मोस्ट कॉमनली हमें कहाँ देखने को मिलता है? सीओपीडी में। अगर 50 इयर्स से ज़्यादा हैं तो वो ज़्यादातर हमें सीओपीडी देखने को मिलेगा जिनमें व्हीज आ रही है। बाकी अस्थमा हो गया, ब्रोंकाइटिस। और देखिए अगर हमें व्हीज सुनाई देता है तो मतलब रेस्पिरेटरी या कार्डियक कॉज भी हो सकता है। कार्डियक कॉज जैसे कि हार्ट फेलियर। हार्ट फेलियर से देखिए क्या होता है? जो हमारा लंग्स है उसमें फ्लूइड का बैकअप हो जाता है, मतलब हार्ट अच्छे से पंप नहीं कर पा रहा लेफ्ट साइड, तो उस वजह से क्या है? जो हमारी जो पल्मोनरी हमारे जो आर्टरीज होती हैं जो भी लेकर जाती है हमारे हार्ट से ब्लड लेके जाती है लंग्स में, उसके बाद जो पल्मोनरी वेन है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचा देती है हमारे हार्ट की तरफ। अब वो पल्मोनरी वेन में जो ब्लड है वो एक्यूमुलेट होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो हार्ट है लेफ्ट साइड अगर हार्ट फेलियर है तो वो ढंग से पंप नहीं कर पा रहा है, जिस वजह से जो पल्मोनरी वेन है उनमें फ्लूइड एक्यूमुलेट होता जा रहा है, उस वजह से भी हमें व्हीज सुनने को मिल सकती है। नेक्स्ट अगर हम थर्ड अगर हम देखते हैं तो हम देखेंगे क्रैकल्स, या ही इसको हम बोलते हैं
क्रेपिटेशंस, या इसको हम बोल सकते हैं रेल्स। ठीक है, अब ये कैसी होती है, ये पॉपिंग साउंड होती है। अब ये किस वजह से सुनाई दे सकती है, अगर तो एल्वियोलाई कोलैप्स हो गई है और जब एयर आता है तो वो अचानक खुलती है, तो उस वजह से एक पॉप साउंड सुनने को मिलती है। उस वजह से भी हो सकता है कोलैप्स्ड एल्वियोलाई की वजह से, या फिर अगर एल्वियोलाई के अंदर फ्लूइड भरा है तो जब हम इंस्पायर करते हैं तो गैसेस आती हैं उस फ्लूइड के अंदर मिक्स हो जाती हैं, और जब वो बबल्स की फॉर्म में ऊपर आती है तो भी वो पॉप करके बर्स्ट होती है एयर बबल्स, उसकी वजह से भी हमको क्रैकल्स या क्रेपिटेशंस या रेल्स सुनने को मिल सकते हैं। तो ये किन केसेस में हो गया, ये है पॉपिंग साउंड ड्यू टू कोलैप्स्ड एल्वियोलाई और एनी एक्सुडेट या फ्लूइड इन दी एल्वियोलाई। अब ये किन केसेस में हमें सुनने को मिल सकता है, जैसे निमोनिया या फिर एटेलेक्टेसिस। ठीक है, इन केसेस में। और अगर हम हार्ट फेलियर की बात करें तो वो उसमें भी हमें क्रैकल्स भी सुनने को मिल सकते हैं, क्योंकि देखिए हार्ट फेलियर में अगेन जो हमारी पल्मोनरी कैपिलरीज हैं, वेन्स हैं, उन सब में क्या हो जाता है, ब्लड का जो फ्लूइड है वो एक बैकलॉग हो जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा एक्यूमुलेट हो जाता है फ्लूइड। उस वजह से भी हमारा जो एल्वियोलाई है उसके अंदर फ्लूइड आ सकता है। तो उस वजह से भी जब हम एयर इंस्पायर करते हैं उसके अंदर एयर मिक्स हो जाती है फ्लूइड में, और जब वो बबल की फॉर्म में आती है तो पॉपिंग साउंड आती है। तो हमें हार्ट फेलियर के केस में क्रैकल्स भी सुनने को मिल सकते हैं। अब जो क्रैकल्स है वो हमें इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन दोनों टाइम सुनने को मिलते हैं। अगर तो अर्ली इंस्पिरेशन के टाइम सुनाई देते हैं, जैसे इंस्पिरेशन स्टार्ट किया तभी क्रैकल्स सुनने को मिल रहे हैं, तो COPD भी एक कॉज हो सकता है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, ये भी एक कॉज हो सकता है। अगर हमें लेट या मिड इंस्पिरेशन के टाइम, जैसे इंस्पिरेशन स्टार्ट किया तब नहीं, जब इंस्पिरेशन ऑलमोस्ट एंड होने वाला है या फिर मिड है तब सुनाई देता है, तो पल्मोनरी फाइब्रोसिस, पल्मोनरी फाइब्रोसिस में भी क्या है, जो लंग टिश्यूज हैं उसमें स्कारिंग होने लगती है। तो उस केस में भी हमको क्या है, हमें क्रैकल्स या क्रेपिटेशन सुनने को मिलते हैं, क्योंकि जो डेड टिश्यूज हैं उनके अंदर म्यूकस प्रोड्यूस होता है या फ्लूइड एक्यूमुलेट होना स्टार्ट होता है, उसकी वजह से भी हमें पॉपिंग साउंड आ सकती है उन केसेस में भी। और अगर हमें एक्सपिरेशन के टाइम सुनाई देता है तो उन केसेस में ब्रोंकिएक्टेसिस या फिर हमारा हार्ट फेलियर भी कॉज हो सकता है, अगर एक्सपिरेशन के टाइम पे हमें क्रैकल्स सुनने को मिल रहा है। तो ब्रोंकिएक्टेसिस या फिर हमारे क्रैकल्स भी हमारा जो हार्ट फेलियर है वो भी कॉज हो सकता है। अगर हम नेक्स्ट बात करें, फोर्थ अगर हम देखते हैं रोंकाई। रोंकाई क्या होती है, ये एक लो पिच्ड गर्गलिंग या फिर स्नोरिंग साउंड होती है। ठीक है, और ये किस वजह से होती है, या तो फ्लूइड या एक्सुडेट है हमारे किसमें, जो हमारे लार्ज एयरवेज हैं। जो लार्ज एयरवेज हैं जैसे मेन ब्रोंकाई हो गया या ट्रेकिया हो गया, उसमें जब सिक्रीशंस है, थिक म्यूकस है, उस वजह से हमें कैसी आवाज़ आती है, हमें रोंकाई। रोंकाई कैसी होती है, गर्गलिंग साउंड होती है, स्नोरिंग साउंड होती है। ठीक है, अब इसमें हम देख सकते हैं कि हमारे पास निमोनिया भी हो सकता है, हमारे पास ब्रोंकिएक्टेसिस भी हो सकता है। ब्रोंकिएक्टेसिस क्या है, क्रॉनिक लंग कंडीशन है जहाँ पे जो हमारा टिश्यू है, जो ब्रोंकाई है, उसमें स्कारिंग स्टार्ट हो जाती है, उसकी डिस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाती है, वो वाइड हो जाते हैं। ठीक है, और उनमें म्यूकस भरना स्टार्ट हो जाता है, जो हमारे मेन ब्रोंकाई है या फिर जो ट्रेकिया है उन सब में। ठीक है, तो हम इसमें निमोनिया देख सकते हैं, हम इसमें ब्रोंकिएक्टेसिस देख सकते हैं, COPD में भी ये हमें देखने को मिल सकता है। ठीक है, जब उसमें जो लार्ज एयरवेज हैं उनमें सिक्रीशंस आना स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, सो दिस वाज अबाउट द एबनॉर्मल रेस्पिरेटरी साउंड्स। अगर हम इसको एक कंपाइल करें फटाफट से, तो देखिए जो स्ट्राइडर है वो एसोसिएटेड है अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन से, जो वीजिंग है वो एसोसिएटेड है लोअर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन या नैरोइंग से। अगर हम बात करते हैं क्रैकल्स या इसी को बोलते हैं क्रेपिटेशंस या फिर रेल्स, ये एसोसिएटेड होती है अगर हमारी एल्वियोलाई कोलैप्स्ड है या फिर अगर हमारी एल्वियोलाई में फ्लूइड भरा हुआ है, उस वजह से जो पॉपिंग साउंड आती है कोलैप्स्ड एल्वियोलाई के खुलने से,
उससे ये एसोसिएटेड है। अगर हम बात करते हैं रोंकाई की, तो रोंकाई एसोसिएटेड है लार्ज एयरवेज, जो मेन एयरवेज हैं जैसे मेन ब्रोंकाई या फिर ट्रेकिया, उसमें अगर थिक सिक्रीशंस हैं तो उस वजह से भी हो सकता है। अगर हम देखें रोंकाई, इससे मुझे एक पॉइंट और याद आया, जो हमारा सिस्टिक फाइब्रोसिस है, सिस्टिक फाइब्रोसिस, ये क्या एक जेनेटिक कंडीशन है जिसमें हमारी बॉडी ऑलरेडी थिक म्यूकस प्रोड्यूस करती है, उसमें भी हमें रोंकाई सुनने को मिल सकता है। और अगर हम बात करते हैं स्ट्राइडर की, तो स्ट्राइडर में भी एक चीज़ मुझे याद आई है। स्ट्राइडर की अगर हम बात करते हैं तो एक बहुत लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है, एंड दैट इज एपिग्लोटाइटिस, यानी कि जो एपिग्लोटिस है उसमें इन्फ्लेमेशन आ गई है। ये लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है। उस केस में भी हमारा जो अपर एयरवे है, एपिग्लोटाइटिस मतलब जो एपिग्लोटिस है उसका इन्फ्लेमेशन, तो जब उसका साइज बढ़ गया है तो जो अपर एयरवे है वो नैरो हो गया है, उस वजह से भी हमें स्ट्राइडर सुनने को मिल सकता है। सो दिस वाज ऑल अबाउट दिस सेशन। थैंक यू सो मच फॉर अटेंडिंग।